दोस्तों आखिर क्यों इस लड़का ने बेल्ट में कैमरा लगाया है, पूरी सच्चाई जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। फिर यह लड़का इस पुलिस वाले से जाकर कहता है, सर ये आपका बेल्ट है क्या? तो ये पुलिस वाला सोचता है, अरे बच्चा तो बेल्ट बड़ा अच्छा लेकर आया है, इसे झूठ बोलकर बेल्ट ले लेता हूँ। फिर बच्चा से कहता है, हाँ बेटा ये बेल्ट मेरा है। फिर लड़का बेल्ट देकर चला जाता है। तभी ये लड़का स्कूटी लेकर आता है तो पुलिस वाला उसे रोक कर कहता है, अबे कलुए बिना हेलमेट के तू गाड़ी कैसे चला रहा है? तो ये लड़का कहता है, सर आज मेरे कॉलेज में फंक्शन है, अगर मैं हेलमेट लगाकर जाता तो मेरा हेयर स्टाइल खराब हो जाता है, इसलिए सर हेलमेट नहीं लगाया, सो प्लीज सर आज जाने दीजिए, आगे से ध्यान रखूंगा। तो ये कहता है, अच्छा कॉलेज में जाकर लौंडियाबाजी करना है, चल एक काम कर 500 रुपया देकर निकल जा। फिर लड़का इसे 500 देकर कहता है, सर एक बार आप अपना बेल्ट दिखाओ। तो अब आगे जो हुआ उससे पहले श्याम बाबा का नाम लेकर वीडियो पर एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। फिर लड़का पुलिस वाले को उल्टा फंसा देता।